हाय गाइस, कैसे हो? अच्छे होंगे। आज हम लाइव बनाए हैं वीडियो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये हमने ऐड कर दिया है तेल। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। चलो तेल गर्म हो रहा है। अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे। जीरा हमारा ऐड करना हो चुका है। अब हम अच्छे से ऐड कर चुके हैं। अब अच्छे से मिक्स अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसे ढक कर दिया है। इतनी टेस्टी